कैंप 2030, वादिये गुम इन तीस सीरियल, अट्ठाईसवीं और आखिरी किस्त ये अमरोज कैंप में हमारे क्याम की आखिरी रात थी सुबह काजिब से दो घंटे पहले ही हमें आइंदा की चोटी की सिमत अगले कैंप 2030 की जानब रवाना होना था मैं अबू आदम ओजगर, डेविड सोंग बहादुर गर्जिये के सभी कोह पैमा अपने अपने कानों पर अपना सामान उठाए अगले सफर के लिए तैयार थे आर्की ने हम सबको नजर भर कर देखा और फिर अपना रुख वादी की तरफ कर लिया उसकी आवाज़ वादी में गूंज उठी दोस्तों वादी गुम की कहानी हमारी शनाख्त का काफ है यह हमारी मौजूदा दुनिया के खदोखाल की वजाहत में मददगार भी है और मुस्तबिल की में सफर के लिए हमारी रहनुमा भी ये हमें एहसास दिलाती है कि हम सब एक ही गिरोह से ताल्लुक रखते हैं और वो है नस्ल इंसानी इस कहानी में हमारा माजी भी एक है और हमारा मुस्तबिल वो एक लम्हे को रुका और फिर बोला दोस्तों हमारा अगला पड़ाव कैंप 2030 है जहां कारें और बसें खुदकार होंगी किसी ड्राइवर के बगैर और हादसे से बहुत ज्यादा महफूज गसलखानों में वजन की मशीन की तरह वो सतह भी मौजूद होगी जिस पर कदम रखते ही जिस्म की नमकियात खून का दौरान गरज ये कि सेहत से मुतालिक सारी तफसील और गजाई और तिब्बी मशवरे दस्तियाब हो सकेंगे जर्राहत और दवाओं की दुनिया जीनियाती मालूमात के सहारे एक ऐसे इनकलाब से दो चार होगी कि आज का तरीका इलाज महज माजी का कस्सा बनकर रह जाएगा खुद हमारे ही जिस्म के चंद खुलियों को लेकर दिल गुर्दे और फेफड़े वगैरह बनाना मुमकिन हो जाएगा और हजब जरूरत उन्हें तब्दील किया जा सकेगा नैनो टेक्नोलॉजी ऐसी मजबूत और बारीक पटरियां मुहैया कर देगी कि जिन पर चलने वाली लिफ्ट में बैठकर कर खिला की बुलंदी तक आना जाना मुमकिन हो सकेगा रेलगाड़ियां बाल जैसी बारीक पटरियों पर तेज रफ्तार सफर कर सकेंगी मरीख पर पहली इंसानी बस्ती का क्याम और ख़िला में छुट्टियां गुजारना मुमकिन हो जाएगा वहां पहुंचकर हम सब इंटरनेट चश्मे या कॉन्टेक्ट लेंस पहनकर जबानों और माशरत के फर्क को बासानी उबूर करके आपस में बातचीत कर सकेंगे हमारा जती डेटा हमारी तमाम फाइलें हमारी उंगलियों की पोर में हमारे साथ साथ, साथ सफर कर सकेंगी हर दीवार हर मेज और हर हमवार सतह इंटरनेट से आरास्ता और जाग रही होगी हमारे ख्याल और उंगलियों के इशारे की मंतजर हमारे पैगाम हमारी आर्जुओं की मंजिल की जानब रवा दवा होंगे एक दूसरे को छूना एक दूसरे की मदद करना एक दूसरे से मोहब्बत करना आसान हो जाएगा एक दूसरे का एहतराम करना मुमकिन हो सकेगा आइंदा की चोटी नामालूम बादलों के पीछे से ही अगर हम ज्यादे राह में इंसाफ और सच्चाई और सबसे बढ़कर मोहब्बत अपने दिलों में अपने साथ रखें तो फिर ना कोई खौफ होगा और ना कोई खतरा आरकी ने रुख मोड़ा और आइंदा की चोटी की सिमतम निगाह डाली और उमूदी चढ़ाई की जानब पूरे कदम बढ़ा दिए हम सब भी अपना अपना ज्यादे राह उठाए आइंदा की चोटी की सिमत चल दिए इख्ताम वैल्यूवर्सिटी शार